हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि अगर आपके सैमसंग के फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम हो रहा है गाइस, मतलब आपका अगर एम एक्स प्लेयर में अगर आप मूवी भी देख रहे हो तो भी साउंड नहीं आ रहा है, यूट्यूब में मूवी देख रहे हो तो भी साउंड नहीं आ रहा है, और आपका जब कॉल आता है तो भी साउंड नहीं आ रहा है गाइस, तो आपको लगता होगा कि गाइस आपका स्पीकर ख़राब हो गया है। लेकिन सेटिंग्स में एक ऑप्शन होता है गाइस, तो उसको आप लोग अगर ऑफ़ कर दोगे तो भी जो है आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो एक बार गाइस ये ऑप्शन आप लोग ट्राई करके देख सकते हो मैकेनिक के पास जाने से पहले। तो ये ऑप्शन कैसे आप लोग ऑफ करोगे तो आज के वीडियो में मैं यही आप लोगों को बताने वाला हूँ गाइस, इसलिए गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास एक सैमसंग का फ़ोन है गाइस, तो इसी फ़ोन में जो है मैं आप लोगों को सेटिंग्स दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले जो यहाँ पर आप लोगों को सेटिंग्स पे जाना है गाइस। सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पर आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन करते रहना है गाइस। तो मैं यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेता हूँ। करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं गाइस एक एक्सेसिबिलिटी का यहाँ पर एक ऑप्शन है, इस ऑप्शन पे जो है आप लोगों को क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं गाइस यहाँ पर एक ऑप्शन है हियरिंग एनहेंसमेंट्स का, ठीक है गाइस। तो इस ऑप्शन पे जो है आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद ये वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं म्यूट ऑल साउंड्स, ठीक है गाइस। आपका जितने भी फ़ोन में जितने भी कुछ साउंड्स होंगे वो सब यहाँ पर म्यूट हो जाएंगे, ठीक है गाइस। तो ये वाला ऑप्शन अगर आप लोगों का ऑन रहेगा तभी जो है आप लोगों का ये प्रॉब्लम शो होगा। तो इस वाले ऑप्शन को जो है आप लोगों को सिंपली यहाँ से ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद जो है आप लोगों का ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। एकदम इजी प्रोसेस है। आप अगर मैकेनिक के पास जाने वाले थे तो आप लोग पहले ये सॉल्यूशन आप लोग करके देख सकते हैं गाइस, और ये ऑप्शन ऑफ करके आप लोग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद गाइस आप लोग और एक चेक कर सकते हैं गाइस, यहाँ पर सेटिंग्स पे जाइए। सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाइए। उसके बाद यहाँ पर वॉल्यूम पे क्लिक कर दीजिए और चेक कर लीजिए गाइस कि आपका वॉल्यूम जो है वो फुल है या लो है। अगर फुल नहीं है गाइस, यहाँ पर एकदम नीचे की तरफ है, तो भी जो है आप लोगों का साउंड नहीं आएगा। तो इसको भी आप लोग फुल करके रखिए गाइस। ये सब छोटी मोटी सेटिंग्स भी आप लोगों को मैं साथ में ही बता देता हूँ। तो ऐसे करके जो है आप लोग साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं गाइस कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।